ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି କ'ଣ ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କର ମନେ ଅଛି କି? ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲ? ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଡାଟା ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଶିଖିଥିଲ, ଯେମିତିକି ସ୍ପେଲିଂ, ଗୋଲ ସିକ୍, ପାଇଭଟ ଟେବୁଲ ଇତ୍ୟାଦି, ଏବଂ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିଥିଲ, ଯେମିତିକି PMT, PV, କଲମ, ର, ଏଡ୍ରେସ୍ ଇତ୍ୟାଦି ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଏବେ ଯାଅ ଏବଂ ସେହି ଅପସନ୍ ଏବଂ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକର କିଛି ଅଭ୍ୟାସ କର। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ପାଇଭଟ ଟେବୁଲର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ପାଇଭଟ ଟେବୁଲ ତୁମକୁ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ଡାଟାର ସମରୀକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ। ତୁମେ ଏହାକୁ ତୁମର ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ କାଉଣ୍ଟ, ଏଭରେଜ୍ ଏବଂ ସମ୍‌କୁ ସମରାଇଜ୍ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବ। ସାଧାରଣତଃ ପାଇଭଟ ଟେବୁଲକୁ ଡାଟା ପାଇଲଟ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଏ। ଏହା ତୁମକୁ ତୁମର ଡାଟାକୁ କମ୍ପେୟାର ଅର୍ଥାତ୍ ତୁଳନା କରିବା କିମ୍ବା କମ୍ବାଇନ୍ କରିବା ଅର୍ଥାତ୍ ଯୋଡ଼ିବା ଏବଂ ଆନାଲାଇଜ୍ କରିବା ଅର୍ଥାତ୍ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିବା ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଥାଏ, ଏବଂ ତୁମେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଡାଟା ପାଇଁ ଅଲଗା ଅଲଗା ସମରୀ ମଧ୍ୟ ଦେଖିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କନସୋଲିଡେଟ୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? କନସୋଲିଡେଟ୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଅଲଗା ଅଲଗା ସିଟ୍‌ରେ ଥିବା ଡାଟା ଗୁଡ଼ିକରେ କାମ କରିପାରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ଏହାକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ସମ୍, ଏଭରେଜ୍, କାଉଣ୍ଟ ଇତ୍ୟାଦି ପାଇପାରିବ। ଆମେ ସଲଭର୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସଲଭର୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଗୋଟିଏ ର କିମ୍ବା କଲମର ରେଞ୍ଜରୁ ଟାର୍ଗେଟ ଭ୍ୟାଲୁକୁ ସେଟ୍ କରିପାରିବ। IPMT ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ କ'ଣ ସିଣ୍ଟେକ୍ସର ବ୍ୟବହାର ହୋଇଥାଏ? IPMT ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିଣ୍ଟେକ୍ସ ହେଉଛି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ IPMT ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ରେଟ୍ ସେମିକଲନ୍ ପିରିୟଡ୍ସ ସେମିକଲନ୍ ନମ୍ ପିରିୟଡ୍ସ ସେମିକଲନ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଭ୍ୟାଲୁ ସେମିକଲନ୍ ଫ୍ୟୁଚର ଭ୍ୟାଲୁ ସେମିକଲନ୍ ଟାଇପ୍ ବ୍ରେକେଟ୍ ସେସ୍। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ NPV ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? NPVର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ନେଟ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁ। ଏହି ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଇନଭେଷ୍ଟମେଣ୍ଟର ଫାଇନାଲ ରିଟର୍ଣ୍ଣର ଭ୍ୟାଲ୍ୟୁକୁ ବାହାର କରିପାରିବ, ଯାହାକି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ରେଟ୍ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରିଥାଏ। NPV ଫର୍ମୁଲା ପାଇଁ ସିଣ୍ଟେକ୍ସ ହେଉଛି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ NPV ବ୍ରେକେଟ୍ ଆରମ୍ଭ ଡିସ୍କାଉଣ୍ଟ ରେଟ୍ ସେମିକଲନ୍ ପେମେଣ୍ଟ ୱାନ୍ ସେମିକଲନ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଟୁ ବ୍ରେକେଟ୍ ସେସ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍‌ଶୀଟ୍‌ର ଫାଇଲ୍‌କୁ ଓପନ୍ କର। ଆଗରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ଡାଟାକୁ ଦେଖ ଏବଂ ତୁମର ସିଟ୍‌ରେ ତାହାକୁ ଟାଇପ୍ କର। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକର ବ୍ୟବହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ପଇଁଚାଳିଶ ହଜାରର ଲୋନ୍‌ର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ରେଟ୍ 5% ଅଟେ ଏବଂ ତାହାର ସମୟସୀମା 5 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଟେ। ତେବେ ତୁମକୁ ଜଣାଯାଇଥିବା
कौनसी फॉर्मूलार व्यवहार करी मंथली पेमेंट को बाहर करी देखाओ। आस वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं मंथली पेमेंट किपरी बाहर करा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान पीएमटी फॉर्मूला को व्यवहार करी मंथली पेमेंट बाहर करिबा पई प्रथमे इठारे तुम्हें किछि डाटा नियो एथि पई प्रथमे टाइप करो लोन अमाउंट एथि पई प्रथमे तुम्हें सेल रे राइट क्लिक करो ए सेल को फॉर्मेट करिया पई तापर फॉर्मेट सेल ऊपर क्लिक करो एवं इठारे करेंसी को सिलेक्ट करो एवं करेंसी रो फॉर्मेट रे तुम्हें इठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं इठारे INR को सिलेक्ट करो इंडियन करेंसी पई तापर इठारे ओके बटन को प्रेस करो एबे इठारे गोटे अमाउंट एंटर करो जाके इठारे लिया जाय छी 45,000। यहाँ पर किंबा यार तुम्हें भैल्यू इठार कमाई पारिबो जाके इठार निया जाय छी 4,500 तापर इठे रेट टाइप करो जाकि इंटरेस्ट रेट अटे या कोठे 5% टाइप करो तापर इठारे ईयर टाइप करो जाकि रीपेमेंट पीरियड अटे इठारे 5 टाइप करो। वर्तमान आमे फॉर्मूला पई इठारे प्रथमे टाइप करो मंथली पेमेंट जाकि आमे बाहर करिया पई जाउछु तुम्हें गोटे मासर मंथली पेमेंट बाहर करि परिबो किंबा दुईटी मासर मध्ये बाहर करि परिबो। प्रथमे टाइप करो मंथली पेमेंट एवं यदि तुम्हें इठारे दुईटी मास पई टाइप बाहर करिया पई जाउछो तबे इठारे 2 मंथ टाइप करि परिबो 2 मंथ पेमेंट एबे इठारे आमे फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एथि पई समान चिन्ह दियो टाइप करो पीएमटी ब्रैकेट आरंभ करो एवं रेट इंटरेस्ट रेट जाके अटे इठारे 5% को सिलेक्ट करो तापर मंथली बाहर करिया पई इठारे हरण 12 टाइप करो सेमी कोलन दियो एनपी ईयर जाके रीपेमेंट रो ईयर अटे ताकू सिलेक्ट करो एवं मंथली पई गुणन 12 करो तापर सेमी कोलन दियो तापर पीवी प्रेजेंट वैल्यू पई लोन अमाउंट को सिलेक्ट करो सेमी कोलन दियो टाइप पई 1 टाइप करो ब्रैकेट क्लोज करो एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एठारे मंथली पेमेंट आसी अछि जाकि गोटिए मास पई अटे तेणु एठारे आमे 2 को काटि एठारे 1 टाइप करो एवं 2 मास पई एठारे तुम्हें जे 2टी मासर मंथली पेमेंट बाहर करिया पई जाउछो तबे एठारे याकु मल्टीप्लाई करिवो अर्थात गुणन कर देबो 2 रे रे समान चिन्ह दियो मंथली पेमेंट को सिलेक्ट करो गुणन 2 टाइप करो एठारे मंथली पेमेंट 2 मासर आसी जिवो। एही परि भाबरे तुम्हें पीएमटी फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। सेही परि तुम्हें तहार 5 वर्षर नेट प्रेजेंट वैल्यू किपरि बाहर करिबो देखाओ। जदि तुमको एहा बाहर करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान आमे एनपीवी फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एथि पई तुम्हें देखि परिबो एठे किछि डाटा रहिछि अमाउंट 1
एवं अमाउंट टू रही वर्तमान यठार फर्मूला सामान चिन्ह टाइप कर एन पी भी टाइप कर ब्रैकेट को आरंभ कर एवं रेट्रे ये जहाँकि इंटरेस्ट रेट अटे ये 5% को सिलेक्ट कर एवं मंथली हरण 12 टाइप कर सेमी कलन दियो तापर वैल्यू वन जहाँकि इठारे अमाउंट वन अटे या को सिलेक्ट कर तापर सेमी कलन दियो वैल्यू टू रे अमाउंट टू को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ यह द्वारा इठारे एनपीवी रो वैल्यू इठारे आसीजिबो। एही परि भावरे तुम्हें एनपीवी फॉर्मूला को व्यवहार करी परिबो। एबे माननीय तुम पाखरे तीनोटी प्रोडक्ट अछि जहार टारगेट 15,000 प्रति वर्ष अटे। एथिरे प्रोडक्ट ए 1500 अटे एवं प्रोडक्ट बी 2400 अटे। वर्तमान प्रोडक्ट सी केते हेबो जहाँ द्वारा जेतेबेले आमे एहा को मिसाइबा एहा 15,000 हेबो। एहा किपरि हेबो देखाइबा पई तुमे केऊ ऑप्शन रो व्यवहार करिवो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा। वर्तमान आमे गोल सिक फॉर्मूला को व्यवहार करी कौनसी गोटे पर्टिकुलर सेल रो वैल्यू बाहर करि पाइबा। एथि पई एठारे किसी डाटा पर जमती आम पाखे रही प्रोडक्ट ए प्रोडक्ट बी ये टाइप कर एवं टाइप कर प्रोडक्ट सी तीनो प्रोडक्ट रठार वैल्यू आम नेबा जहाँकि गोटे सेल वैल्यू बाहर करवा अन्य दुईटी सेल रु प्रोडक्ट ए पर किसी वैल्यू टाइप कर जो भाई टाइप कर 1500 एवं प्रोडक्ट बी पाई ये टाइप कर 2400 प्रोडक्ट सी वैल्यू आम बाहर करवा एवं ये टारगेट वैल्यू नियो ये टाइप कर टारगेट वैल्यू एवं टारगेट वैल्यू ये 15,000 टाइप कर अर्थात यही तीनोटी प्रोडक्ट रो टारगेट वैल्यू 15,000 हेबा आवश्यक। एबे इठारे समान चिन्ह दियो टाइप कर सम ब्रैकेट आरंभ कर यही तीनोटी सेल को सिलेक्ट कर प्रोडक्ट ए बी सी रो वैल्यू को ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को दबाओ। इठारे सम रो वैल्यू आसीजिबो वर्तमान प्रोडक्ट सी रो वैल्यू बाहर करिबा जाकि यही तीनोटी सेल को मिसाई टारगेट 15,000 हेबो। एथिपाई इठारे टोटल वैल्यू को सिलेक्ट कर तापर तुम्हारा कर्सर को टूल्स मेन्यू को नहीं क्लिक कर तापर इठारे गोल सिक ऑप्शन को क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स आसीबो जो थे फॉर्मूला सेल पूर्व सिलेक्ट हो टारगेट वैल्यू रे इठारे टाइप कर 15,000 एवं वेरिएबल सेल जहाँकि प्रोडक्ट सी रो सेल अटे तेणु इठारे प्रोडक्ट सी रो सेल को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो इठारे किछि वैल्यू आसु नहीं सेथिपय इठारे जीरो आसिला। एबे पुनर्बार आमे बाहर करिबा एथिपय पुनर्बार टूल्स मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तुम्हारा कर्सर को तापर गोल सिक ऑप्शन को क्लिक कर एबे इठारे टारगेट वैल्यू 15,000 टाइप कर वेरिएबल सेल रे इठारे प्रोडक्ट सी रो सेल को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर तापर इठारे येस ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो एठारे वैल्यू गोटे आसी जाइछि एवं तुम्हें देखि पारिबो वर्तमान तीनोटी प्रोडक्ट रो
सम रैल्यू एठार टार्गेट भैल्यू सहित सामान हो जापरी भाव में तुम्हें गोल सिक फर्मूला को व्यवहार करी वर्तमान तुम्हें तुम्हारे सीट्रे गोटे सिनारियो को केमिति तैयारी कर देखाओ एवं एहाकु तुम नाम लेख सिनारियो ऑप्शन रो व्यवहार विषय अधिक जानिबा पाई एही वीडियो को देख। वर्तमान सिनारियो ऑप्शन रो व्यवहार करने तुम्हें इठार देखि पारिबो सीट दुई रे किछि डाटा रही सीट टू रे इठार किछि डाटा को तुम्हें सिलेक्ट कर एवं या को कॉपी कर एथिपाई एडिट मेनू को जाओ तापर कॉपी ऑप्शन ऊपर क्लिक कर तापर या को पेस्ट करने सीट थ्री को जाओ एवं इठार पेस्ट करने प्रथम इठार क्लिक कर तापर एडिट मेनू को जाओ तापर इठार पेस्ट ऑप्शन ऊपर क्लिक कर या द्वारा से डाटा गुड़िक पेस्ट हो जिबो। वर्तमान टूल्स मेनू को जाए क्लिक कर तापर सिनारियो ऑप्शन ऊपर क्लिक कर एठारे तुम्हें तुम्हारे नाम दे पार सिनारियो नाम अनुजाई जमी सी एस थ्री टाइप कराई इठारे सिनारियो नाम तुम निज नाम दे पार तापर ओके ऊपर क्लिक कर तुम्हें देखिपर इठारे बॉर्डर आसी जाए ड्रॉपडाउन आइकन ऊपर क्लिक कले तुम्हें देखिपर इठारे सी एस लिखा सी एस थ्री एवं तहार डाटा इठार रही तुम्हें किसी परिवर्तन कर किसी एडिट कर सिनारियो देखिपर यहपर भाव में तुम्हें सिनारियो ऑप्शन को व्यवहार करपर। वर्तमान आउ गोटे सीट को जाओ एवं से किसी डाटा तैयारी कर तापर तुम्हें ऑफसेट फर्मूला किपर व्यवहार कर देखाओ एवं ऑफसेट फर्मूला को व्यवहार कर दि जाइथिबा डाटा रे ए वन कलम पाई नेक्स्ट कलम वैल्यू बाहर कर सेपरी तुम्हें प्रत्येक रेफरेन्स पाई वैल्यू किपर पाइब देखाओ एवं यार व्यवहार अभ्यास कर जदि तुमको किसी असुविधा तबे बुझिबा पाई एही वीडियो को देख। वर्तमान ऑफसेट फर्मूला को व्यवहार करी एही डाटा गुड़िक मध्य कौन सी गोटे पर्टिकुलर सेल रो वैल्यू बाहर करी पारिबा आमे एटा तुम्हें देखिपर विभिन्न डाटा रही वीक वाइज मंडे ट्यूजडे वेडनेसडे एवं तार अर्निंग एक्सपेंसिव रही। वर्तमान यठार फर्मूलाई सामान चिन्ह दि टाइप कर ऑफसेट ब्रैकेट आरंभ कर रेफरेन्स इठारे वीक डे को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो एवं रोज पाई इठारे तुम्हें जो रो वैल्यू जानापी चाहछ ताठे टाइप कर इठारे चार टाइप कर जो भाई वीडियो देखा जाइछि सेमिकलन दियो तापर वन टाइप कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को प्रेस कर इठारे आम वन प्रथम कलम को जीरो एवं द्वितीय कलम को वन हिसाब से नहीं छु तेणु तुम्हें देखिपर इठारे ऑफसेट रो वैल्यू आसी जाइछि 650 से परी जदि थरे किसी पर चाहिबो तेबे इठारे फर्मूला बार को जाई इठारे तुम्हें जदि चार परिवर्ते इठारे अन्य किसी वैल्यू देउछो जाकि तुम्हें जो सात देउछो तुम्हें तुम्हें देखिपर इठारे संडे रो जो वैल्यू ता इठारे आसी जाइछि एहिपरि भावरे तुम्हें ऑफसेट फर्मूला को व्यवहार करी परिबो। वर्तमान तुम्हें सेल एड्रेस को केमिति व्यवहार करिबो देखाओ जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे बुझिबा पाई एही वीडियो को देख। वर्तमान आमे एड्रेस फर्मूला को व्यवहार करिबा एथिपाई एठारे समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर एठारे एड्रेस तापर ब्रैकेट को आरंभ कर तापर रो पाई आम एठारे रो फर्मूला को व्यवहार करिबा एथिपाई टाइप कर रो ब्रैकेट आरंभ कर रेफरेंस सेल हिसाब से इठारे
600 लिखा जाइथिबा सेल को सिलेक्ट करा, ब्रैकेट को क्लोज करा, सेमी कोलन दियो, तापरे कॉलम पई ठारे कॉलम फार्मूला को व्यवहार करबा, एथिबा टाइप करा कॉलम, ब्रैकेट को आरंभ करा एवं सेही सेल टी को सिलेक्ट करा, ब्रैकेट को क्लोज करा, तापरे आउथर ब्रैकेट को क्लोज करा, तापर सेमी कोलन दियो, चार टाइप करा, ब्रैकेट को क्लोज करा, आउथर ब्रैकेट को क्लोज करा एवं एंटर बटन को दबाओ। एठा तुम्हें देखि परिबो एठारे तुम्हें सिलेक्ट करथिबा सेल रो एठारे तारो एड्रेस आसी अछि D10 अर्थात डी कॉलम एवं 10 रो सेति पई एठारे D10 आसी 10th रो एवं डी कॉलम पई। एही परि भाबरे तुम्हें एड्रेस फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। आजर क्लास एठारे शेष हला। तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को सेव करो एवं तापरे तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद करो। परवर्ती दुईटी क्लास बहुत गुरुत्वपूर्ण क्लास अटे, कारण आसंता क्लास रे तुम्हें एही भागर गुरुत्वपूर्ण ऑप्शन गुड़ी करो अभ्यास करिबो एवं फॉर्मूला गुड़ी करो मध्य अभ्यास करिबो एवं तापरे शेष क्लास रे तुम्हें एही भाग पई गोटिए प्रैक्टिकल परीक्षा देबो। सेथि पई समस्त छात्र मान को अनुरोध जे समस्ते एही गुरुत्वपूर्ण क्लास गुड़ी करे उपस्थित रहिबे। जेमिति कि तुम्हें माने समस्ते जानी छो कि जदि तुम्हें माने प्रैक्टिकल परीक्षा रे उपस्थित न रहिबो तेबे तुम्हें एही मॉड्यूल पई पास होई परिबो नाही, तेबे तुम्हें समस्ते दया कई उपस्थित रहिबो। तुम्हें माने स्प्रेडशीट रो बहुत गुरुत्वपूर्ण विषय गुड़ी को सिखिबा पई एही वीडियो क्लास गुड़ी को जोग देथिबारु तुम मानन को धन्यवाद। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती
तापर तुम्हें गोटे पाइवट टेबल को केमिति तैयारी करिब देखाओ। आस जदि तुमको किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिखो।